और वेरी गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन, कैसे हो बच्चों आप लोग सब। तो आज हम सिंगल साउंड्स रिकैप नहीं करेंगे क्योंकि हम कहाँ पर हैं, हम सेकेंड लेवल में हैं जो कि हम डायग्राफ पढ़ रहे हैं, है ना बच्चों। तो डायग्राफ हमने देखे थे अभी तक के। डायग्राफ क्या देखा था बेटा हमने? क्या देखा था? डायग्राफ पहले क्या होते हैं? क्या होते हैं बेटा? जो दो अक्षर मिलके एक साउंड बनाता है, यानी कि एस, हैज, दोनों मिलके क्या साउंड बनाया? श। पढ़ा था ना हमने? ये पढ़ा था हमने पहला डायग्राफ, श। और उसके बाद में हमने डायग्राफ पढ़ा था जो हमारा सी है ना, वो अकेले में आता है तो क क क बोलता है, मगर हेज के साथ जब आता है छ छ छ छ छ छ छ बोलता है। हमने देखा था एक्शन ऐसे। तो हमने देखा था कि सी हेच जो है, च नहीं बोलना बेटा, हमको ये नहीं बोलना है, हमको च च च ऐसे बोलना है। इसको भी श नहीं बोलना है बेटा, हमको श श आधा श जो होता है वो ही बोलना है। ऑल राइट, ओके। तो ये जो है हमने अभी तक का देखा है कि ये च च च च बोलता है। जैसे कि अभी ये पढ़िए क्या है ये? पढ़िए पढ़िए, क्या है? इधर आप ऐसे पढ़ोगे सिंगल साउंड, कहैम्प, कहैम्प हो जाएगा। हमको तो मालूम है सी है जब साथ में आता है तो हम उसको च पढ़ते हैं, च एम्प। अभी पढ़ के देखिए, च आ चैम चैम्प, चैम्प। हो गया ना ब्लेंडिंग? तो आप ऐसे जब जोड़ के पढ़ते हो उसको बोलते हैं हम ब्लेंडिंग। मैंने ऑलरेडी आपको सिखाया हुआ है, करेक्ट? राइट। तो अभी हम बेटा हमने देखा था कि च जो है, सी एच जो है च च च करता है, जो कि 90% ऑफ द वर्ड्स में होते हैं। अब ये क्या बोल रहे हो मैम आप? 90% होता है तो बाकी 10% च क्या बोलता है? हाँ, तो बाकी 10% जो है दूसरा ही कुछ साउंड निकालता है। हाँ, तो हमको है ना, हम कैसे जाने कि कब कौन सा साउंड च निकालता है? देखेंगे, ओके। तो पहले हम देखेंगे च कितने और स्वर निकालते हैं। अभी ये तो बहुत बढ़िया है, एस एच जो है सिर्फ श करता है, मगर हमारा च जो है 3 प्रकार का साउंड करता है। हाँ, मालूम है 3 प्रकार? यस। तो वो क्या क्या 3 प्रकार है हम देखें। पहला वाला तो आपको मालूम है, आपको परिचित है, मैंने लास्ट क्लास में सिखाया था, जो कि है च। 90% of the words they will say ch means ch only, but the rest of the 10% what happened to them, उसके लिए ही हम अभी देखने वाले हैं। रेस्ट ऑफ द 10% जो है अपना हिंदी में अगर हम लिखेंगे, इसको तो हिंदी में लिखेंगे तो च च च लिखेंगे, करेक्ट? तो इसको ये जो है ना, क क क क के वाला साउंड है ना, क क क क क, वो वाला साउंड कभी कभी च करता है। वो क्या है? आधा हल हिंदी में लिखा जाए तो ऐसा। दूसरा क्या करता है हमारा, ये श है ना, उसका साउंड भी वो ले लेता है, श बोलता है कभी कभी। वो क्या है, हिंदी में लिखा जाए तो ऐसा, करेक्ट? तो ये 3 प्रकार के साउंड करता है हमारा सी एच। एक तो च बोलता है, और एक तो क बोलता है, और एक तो श बोलता है। तो अभी हम देखेंगे किस किस वर्ड्स में वो च बोलता है, कौन से वर्ड्स में वो श बोलता है, कौन से वर्ड्स में वो क बोलता है। ओके बेटा, देखें हम। चलिए, ऑल राइट, ओके। ये तो हमने ऑलरेडी जान लिया है। जैसे कि आप अभी ये पढ़िए, ये क्या है, पढ़िए आप। यहाँ पर आपको क्या पढ़ना है? च का उच्चारण करना है। जब भी सी एच को देखोगे तो च का उच्चारण करना है। च एंड, चैंट। हो गया? चैंट। च इप्स, चिप्स। ओके। च इल, चिल। ओके। तो ये सारे वर्ड्स जो है हमारे यहाँ पर च च च च, बहुत सारे वर्ड्स हैं। अभी हाल फिलहाल ही मैं उदाहरण से आपको बता रही हूँ, हम एक्टिविटी भी करने वाले हैं बेटा, कि च च च कहाँ करता है, क क क कहाँ करता है, और श कहाँ करता है। ओके। तो यहाँ पर बेटा 10% ही वर्ड्स है।
अभी आप जहां पर बैठे हो बेटा, क्लास सुन रहे हो ना, वो कौन सी जगह है बेटा, आप बताइए। किसी ने बताया है क्लास, क्लासरूम है। क्लासरूम कहाँ पर है बेटा? बराबर, स्कूल में है, स्कूल। तो स्कूल कैसे लिखते हैं बेटा? हम ऐसे थोड़े ही ना लिखते हैं स्कूल, स्कूल ऐसे लिखते हैं क्या? नहीं नहीं। तो हमको क्या ध्यान में रखना है, ये जो क साउंड है ना, वो हमारा सी एच ही निकाल रहा है। स्कूल, ये देखिए। तो यहां पर क्या हुआ, दो, एक वावल टीम है, एक डायग्राफ है। स्कूल, देखा? क क क क साउंड किया हमारे सी एच ने। तो हम कैसे जाने मिस, कब क साउंड करें, कब च साउंड करें, कभी च साउंड करें। तो वो तो आपको, जैसे पूरा स्पेलिंग आप बाय हार्ट करते हो, SCHOOL, स्कूल, उसमें तो कोई सेंस ही नहीं बनता है, पूरा स्पेलिंग रोट लर्निंग करना पड़ता है। मगर यहाँ पर आप अगर ऐसे लिखोगे तो आपको इतना ही जानना है कि यहाँ पर जो क आ रहा है वो के नहीं है या सी नहीं है, वो सी एच है। उतना ही आपको याद रखना है वो स्पेलिंग में। स्क, स्कूल, स्कूल। दूसरा वर्ड देखें। अब ये आप एह, एह, ख, यहाँ पर भी देखा आपने, उसने क्या साउंड बोला? क साउंड ही बोला। एहो, एखो, बोला ना, एको बोला। यहाँ पर ओ ने क्यों अपना नाम बोला? एक ओ नहीं पढ़ते हैं हम, इसको एक ओ पढ़ते हैं। वो हम बाद में जब हम सिलेबल सीखेंगे तब आपको मैं बताऊंगी कि यहाँ पर ओ ने क्यों अपना नाम बोला, अपना स्वर क्यों नहीं निकाला। हाल फिलहाल ही इतना जान लीजिए, एक ओ ऐसे पढ़ने का। ओके बेटा, ऑल राइट। और एक वर्ड मैं बोलूं आपको, मैं आपको एक्शन दिखाती हूँ, आप लिखिए उस वर्ड को, ठीक है? तो इसका एक्शन हमने देखा था कि ऐसे ऐसा है, तो उसी का वर्ड हम पढ़ रहे हैं, तो मैं दिखाती हूँ एक्शन, आप लिखिए। ओके, ये वाला पहला, ये वाला दूसरा, ये वाला तीसरा, ये वाला चौथा, ये वाला पांचवा, ए वाला छठा। तो 6 साउंड्स है, मगर 7 लेटर्स है, ध्यान रहे। 7 लेटर्स आपको लिखना है, क्योंकि यहाँ पर कौन आ रहा है, हमारा डायग्राफ आ रहा है ना? तो 7 लेटर वर्ड है, मगर आपको 6 साउंड्स ही सुनाई देंगे। वापस बोलो, मैं, आप लिखोगे? हाँ, आप सब जैसे जैसे मैं बोल रही हूँ उस वो साउंड लिखिए। ओके, फिर उसको ब्लेंड कीजिए। ओके, चलिए चलिए। तो पहला वाला ये, दूसरा वाला ये, तीसरा वाला ये, चौथा वाला ये, पांचवा वाला ये, छठा वाला ये। कम ऑन, यू कैन डू दिस। लिखा मेरे बच्चों ने? लिखा होगा, लिखा होगा। मैं लिखूं अभी बोर्ड पर, आप देखोगे, चेक करोगे कि मैंने क्या बोला? चलिए, यहाँ पर लिखेंगे हम। बोर्ड दिख रहा है ना? ये वाला बोला था मैंने। ओके, मगर यहाँ पर ये च कौन सा साउंड कर रहा है हमारा? क क क क, ख, ए, ख। मैंने बोला था ए, स, च। तो मेरे बच्चों ने ऐसे लिखा, ख, ख, एमिस्ट, केमिस्ट। इसको अगर आप ये यहाँ पे गलती से च पढ़ोगे तो चेमिस्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा बेटा? चेमिस्ट हो जाएगा। आपको चेमिस्ट नहीं पढ़ना है, इसको क्या पढ़ना है? केमिस्ट पढ़ना है। तो बहुत लोग ऐसे लिख सकते हैं शुरू शुरू में, ऐसे केमिस्ट ऐसे लिख सकते हैं, मगर उनको इतना ही बताना है कि यहाँ पर जो क साउंड है हमारा सी एच करता है, ना कि क है, बस। हमारे यहाँ पे है ना, छोटे बच्चे पढ़ने आते हैं, जो LKG से पढ़ने आते हैं। तो आपको मालूम है, जो फर्स्ट स्टैंडर्ड में बच्चे हैं वो ये सारे बड़े बड़े वर्ड्स जैसे केमिस्ट है, एको है, चैंट है, सब कुछ पढ़ लिख पाते हैं, क्योंकि उनको LKG से ये सिखाया गया है कि ऐसे साउंड्स को हम पहचान के हम पढ़ सकते हैं, लिख सकते हैं। तो वो बच्चे ऐसे गलती करते हैं कभी कभी, जैसे कि यहाँ पे केमिस्ट लिख लिया तो बच्चे ऐसे लिख लेते हैं, ऐसे लिखते हैं।
कभी कभी ऐसे भी लिखते हैं, तो उनको हम ये यहाँ पर सिर्फ उनको बार बार रिपीटेशन कराते हैं बेटा कि यहाँ पे जो है च आएगा, क नहीं आएगा। क्लियर हो गया ना? तो आप भी उन बच्चों जैसा, आप जो फर्स्ट स्टैंडर्ड में बच्चे इतना पढ़ पा रहे हैं, तो आप भी बस बहुत बढ़िया से पढ़ पाओगे, मगर आपको है ना थोड़े थोड़े रूल्स जो है ध्यान में रखने पड़ेंगे, है ना? चलिए, तो अभी ये जो है, अभी हम ये साउंड पर आएंगे जो कि एस एच का साउंड करता है। हमारा सी एच, हमारा सी एच क्या करता है, श का भी साउंड निकालता है। तो वो क्या है? अभी बावर्ची है ना, उसको हम क्या बोलते हैं बेटा? बावर्ची को, कुकिंग जो करता है उसको क्या बोलते हैं हम? हाँ, बहुत लोग उसको चेफ करके प्रोनाउंस करते हैं, यहाँ का प्रोनाउंसिएशन बोलते हैं च करके, मगर वो चेफ नहीं है बेटा, वो क्या है? शेफ है। क्या है? शेफ। क्या है? शेफ। तो यहाँ पर हमारा सी एच ने क्या आवाज निकाला? शेफ। शेफ। द राइट प्रोनाउंसिएशन ऑफ दिस इज शेफ, नॉट चेफ। Lot of people pronounce this as chef. We have to pronounce it as chef. ओके, क्लियर है बेटा? तो आप ये प्रोनाउंसिएशन गलती मत कीजिए। दूसरा कुछ वर्ड लिखेंगे हम इसका। अभी टेलर जो सीता है उसको क्या करेंगे, उसको क्या बोलते हैं हम? मशीन। म श श शी इन, म श इन, ऐसे लिखोगे ना। म ए श श श, यहाँ पे देखिए वापस सी एच जो है हमारा श साउंड किया। इन, यहाँ पर आप इतना तक ही लिखोगे, अभी आपको इतना ही स्वर सुनाई दिया। म एश इन, ई, ई बोला आपने, और यहाँ पर एक ई आ रहा है। यहाँ पर क्यों उसने इन बोला और ये क्यों चुप है, वो मैं बाद में आपको सिखाऊंगी। ये जो रूल है, हाल फिलहाल ही बहुत कम वर्ड्स हैं जो कि सी एच जो क बोलता है और श बोलता है, तो मुझे लिखना पड़ता है यहाँ पर। तो आप इसको बाद में मैं ये भी सिखाऊंगी कि ई जो है लास्ट में आता है तो क्यों चुप बैठता है, कुछ साउंड ही नहीं निकालता है हमारा ई, वो भी मैं आपको सिखाऊंगी। अभी इतना याद रख लीजिए, जो मशीन में वाला सी एच है वो क्या बोलता है? साउंड निकालता है। म ए श इन, मशीन। ओके, क्लियर? तो अभी हम एक्टिविटी के द्वारा देखें, और हम और वर्ड्स चाहिए तो और भी लिख सकती हूँ, जैसे कि पैराशूट हो, शूट, श कूट तो नहीं बोलते हम, ये देखिए पैराशूट, यहाँ पर क्या बोला? शूट। हम पैराकूट या पैराचूट नहीं बोलते हैं, इसको च नहीं बोलते हैं, इसको क नहीं बोलते हैं, हम श बोलते हैं यहाँ पर, पैराशूट। ओके, तो मैंने बहुत सारे वर्ड्स भी यहाँ पर लिख के बता दिए, एक तीन तीन वर्ड्स तीनों में लिख के बता दिया। अभी हम एक्टिविटी के द्वारा भी समझेंगे कि हमारा जो सी एच है कब कहाँ पर क साउंड करता है, कब कहाँ पर श साउंड करता है। तो ये जो वर्ड्स है ना बेटा, बहुत कम है जो जहां पर क और श बोलता है, बहुत कम वर्ड्स हैं जो कि फेमिलियर वर्ड्स हैं। और ये जो एस एच का वर्ड्स है ना, हमारे फ्रेंच लैंग्वेज से लिए गए हैं, इसीलिए वो ज्यादातर श साउंड करते हैं। ओके, सी एच जो है क्या साउंड करते हैं? श साउंड करते हैं। ऑल राइट, तो मैं मेरा स्क्रीन शेयर करूं अभी? किसी को डाउट है तो रिपीट करके आर करके टाइप कीजिए, मैं आपको लाइव में देख रही हूँ, मैं आपको चैट बॉक्स में देख रही हूँ। आपको रिपीट चाहिए तो आर करके टाइप कीजिए, और अगर क्लियर है तो सी करके टाइप कीजिए। चलिए चलिए बताइए मुझे, आप नहीं बताओगे तो मुझे कैसे मालूम पड़ेगा? ऑल राइट, तो आप लोग को सब क्लियर है मैं मानती हूँ। तो चलिए अभी हम जाएंगे एक्टिविटी से समझेंगे। मैं मेरा स्क्रीन शेयर करूं, एक्टिविटी से पढ़ेंगे ना हम। ऑल राइट, गुड गुड गुड। चलिए, तो अभी आपको क्या करना है, ये एक्टिविटी में आपको बताना है कि हमारा सी एच कौन सा साउंड करता है। चलिए चलिए से देखिए, इधर सी एच मेक्स थ्री साउंड्स, वन इज च, वन इज क एंड वन इज श। ओके, तो लेट्स सी वेयर व्हाट साउंड इट मेक्स। नाउ यू हैव टू रीड इट एज, फर्स्ट हम इससे पढ़ेंगे, फिर इसका भी पढ़ेंगे, इसका भी पढ़ेंगे, सब साउंड निकाल के पढ़ेंगे, देखेंगे कौन सा करेक्ट है। च एम्प,
चैम्प, यही करेक्ट लग रहा है, मगर ये भी हम पढ़ के देखेंगे। क एम्प, कैंप, कैंप नहीं है, हम कैंप में हम ऐसे नहीं लिखते, हम CAMP कैंप लिखते हैं, तो ये गलत है। तो ये जो है शैम्प, शैम्प हो रहा है, तो हमको ये ही सही है, जो कि चैम्प, चैंपियन को हम बोलते यू आर अ चैम्प, कम ऑन माय बॉय या कम ऑन माय गर्ल, ऐसे बोलते हैं हम चैम्प। नेक्स्ट, ये देखिए, ये क्या है, जब आवाज रिटर्न गूंजती है हमको, तो क्या बोलते हैं हम उसको? को। बोर्ड पे मैंने लिख के बताया था, वर्ड याद है आपको? ए क क क क को। ये HO नहीं है, HO भी नहीं है। ये अगर च डाल के पढ़ेंगे तो HO हो जाएगा, श डाल के पढ़ेंगे तो HO हो जाएगा। अभी इसको एको, ये वाला क ही हमको पढ़ना है। अभी आप बताइए अगले में। ये तो आपको आता है, मैंने लास्ट क्लास में भी पढ़ाया था ये वर्ड। यहाँ का पोर्शन को क्या बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं बताइए, क्या बोलते हैं? हाँ, क्या बोलते हैं हम इसको? हम इसको च इन चिन्ह बोलते हैं, किन्न नहीं बोलते हैं, शिन्न नहीं बोलते हैं, हम क्या बोलते हैं बेटा? चिन्ह बोलते हैं। वेरी गुड। अभी अगला वाला आप बोलिए, बोलिए बोलिए। ओके, अब ये देखिए, ये क्या है? शेफ। क्या है? शेफ। मैंने बताया था इसको चेफ करके बहुत लोग पढ़ते हैं, मगर इसको हम क्या पढ़ते हैं? शेफ पढ़ते हैं। हम चेफ नहीं पढ़ते हैं, केफ नहीं पढ़ते हैं, हम शेफ पढ़ते हैं। तो SH का साउंड ही यहाँ पर निकालता है। बहुत बढ़िया। ओके, अभी आप देखिए, अभी आप बोलिए। ये जो है, ये एक फ्लावर है बेटा। यहाँ पर भी बहुत लोग, ये जो है मैंने बोर्ड पे नहीं लिखाया था आपको, तो आप है ना, यहाँ पर आप क्या करो ना, देखो मैं आपको बताती हूँ आपको। ये आप है ना यहाँ पर ऐसे एक पेन ले लो आप, और है ना यहाँ पर ये जो च है ना, आप ये वर्ड लिख के ये च को ऐसे अंडरलाइन करो, और यहाँ पर कौन सा स्वर वो बोल रहा है? ऑर्किड, क क क बोलते हैं, ऑर्चिड नहीं बोलते हैं हम इसको बेटा। बहुत लोग इसको ऑर्चिड बोलते हैं, तो आप ऐसे लिख लो। ओके, तो यहाँ पे च वाला क्या है? च कौन सा स्वर निकाला बेटा? आई मीन CH जो है, कौन सा स्वर निकाला हमारा? क। और ख इड, ऑर्किड, ऑर्किड ऐसे पढ़ने का, इसको ऐसे लिखिएगा। हर एक वर्ड जो मैं स्क्रीन पे दिखा रही हूँ, आप लिख के उस च को अंडरलाइन करके वो कौन सा स्वर निकाल रहा है, CH या क या श, वो आप लिखना है। ओके, आप लिखोगे ना बेटा ऐसा? तो ऐसे मैंने अभी आपको बोर्ड ये लिख के भी बता दिया आपको कि कैसा लिखना है आपको। ओके, चलिए तो मैं मेरा एनाटोड ऑफ करती हूँ। चलिए, अभी इसका आंसर टिक करें, हमको ऑर्किड क क क ही हमको करना है। वेरी गुड। अभी दूसरा वाला देखेंगे, ये क्या है? हम इसको च पढ़ के पढ़ें। च ऐप, च चैप्टर आ रहा है। हम अगर क करके पढ़ें कैप्टर आ जाएगा, श करके पढ़ें शैप्टर आ जाएगा। तो देखिए, ये ही ब्यूटी है फोनिक्स का, कि कोई भी अनजान वर्ड आपके सामने आ जाए ना, तो भी आप पढ़ पाओगे। तो आप इसको चैप्टर पढ़ो, कैप्टर पढ़ो, चैप्टर पढ़ो, मगर आपको मालूम है इसको हम चैप्टर बोलते हैं, तो इसीलिए यहाँ पर CH को च च च च च का साउंड मिलता है, जो कि CH है। अभी लास्ट 4 वाला है, तो आप देखिए इसमें क्या आ रहा है। ये तो हमको मालूम है, जो कार को रिपेयर करता है उसको क्या बोलते हैं, तो वहां पर CH ने क्या स्वर निकाला, आप लिखिए। चलिए, जैसे मैंने बोला वो वर्ड लिख के उसको अंडरलाइन करके वहां पे CH ने क्या साउंड निकाला आप लिखिएगा। चलिए चलिए, वेरी गुड, मेरे बच्चों ने लिखा होगा, मैं उम्मीद करती हूँ। तो इसको हम इतना बड़ा वर्ड को हम जोड़ के पढ़ें। यहाँ पर देखिए, म ए ख, ख यहाँ पर क बोलता है यहाँ पे। मैक, ख एन इक, मैकेनिक, मैकेनिक। देखा कैसे पढ़ा मैंने? मैकेनिक को जोड़ के ही पढ़ा, आपके सामने ही पढ़ा मैंने। तो इसको अगर च पढ़ेंगे तो हम मैचानिक हो जाएगा, इश पढ़ेंगे तो मैशानिक हो जाएगा।
ओके, तो हमने क्या किया, मैकेनिक, क का साउंड बोला यहाँ पे हमारा CH। ये देखिए, यहाँ पर भी बहुत लोग उसको चैंडलियर पढ़ते हैं, मगर ये क्या है बेटा, ये शैंडलियर है, जो झूमर बोलते हैं ना हम हिंदी में, इसको झूमर, झूमर को हम शैंडलियर बोलते हैं। द राइट प्रोनाउंसिएशन, जैसे चेफ बोलते हैं, शेफ नहीं बोलते हैं बहुत लोग, मगर सही प्रोनाउंसिएशन क्या है, शेफ है। वैसे इसका भी सही प्रोनाउंसिएशन सैंडलियर है, शैंडलियर, चैंडलियर नहीं है, कैंडलियर भी नहीं है। तो हम इसी को ही चुनेंगे, श एंड लियर। ये देखिए, ये वाला क्या है, यहाँ पे टेक्निकल पढ़ते हैं इसको, टेक्निकल। तो इसको टक ख ख ख, टेक, टेक पार्क ऐसे बोलते हैं ना, टेक पार्क, टेक्निकल, टेक्नोलॉजी, सब में ये CH जो टेक्नोलॉजी ऐसे वर्ड सब में आता है, उसमें CH जो है हमारा क बोल रहा है। तो ये पढ़ेंगे अभी हम, ट ए ते क, टेक, न टेक्नी, न ई नी, कल, कल, टेक्निकल। ओके, अगला वाला देखेंगे, देखिए ये क्या हुआ, च च च च, ए ए ए प स, चिप्स। ये तो हमको सबको मालूम है कि ये चिप्स है, ये किप्स नहीं है, शिप्स नहीं है, हमारा ये क्या है, चिप्स है। च च च च च, हो गया मेरे बच्चों ने सबने लिखा। तो हम सब ने बहुत बढ़िया से कंप्लीट कर लिया है एक्टिविटी को। अभी हम आंसर को देखेंगे, जो जो जिस जिस बच्चे ने नहीं लिखा है बेटा, तो आप जरूर लिखिएगा यहाँ पर। तो ये हम कैसे पढ़ते हैं, च एम्प, च का स्वर आता है यहाँ पर चैम्प में। एखो, क का स्वर आ रहा है यहाँ पर। च इन, चिन, ओके, चिन। शेफ, क्या है, शेफ। ये क्या है, ऑर्चिड नहीं है, आपको क्या पढ़ना है, ऑर्किड, क क क। बहुत लोग इसको ऑर्चिड बोलते हैं, जो कि है ऑर्किड, ऑर्किड फ्लावर्स। आई लव ऑर्किड फ्लावर्स। ओके, चैप्टर, चैप्टर, वी आर इन द फर्स्ट चैप्टर, ऐसे जब बोलना हो आपको, चैप्टर, चैप्टर। अगला मैकेनिक, ख ख ख, एनिक, निक, मिक, मैकेनिक। ये भी हम पढ़ेंगे बेटा कि सी क्यों इधर, के क्यों नहीं आया है, या सी के क्यों नहीं आया है। हमने आपको सी के और के रूल बताया ना, मगर सी लास्ट में आने वाले वर्ड्स मैंने नहीं बताए, क्योंकि हमको पहले मालूम करना है कि सिलेबल क्या है। सिलेबल मालूम होने के बाद ही हम लोग इसको जान पाएंगे कि यहाँ पर हमारा सी क्यों आया। तो और बहुत है सीखने को बेटा, आप जस्ट जो मैं सिखाती हूँ उसको प्रैक्टिस कीजिए घर में जाके, और वो ध्यान से वो वर्ड सिर्फ ही पहले आप पढ़िए, फिर बाद में आप देखिए, आप जब हम पूरा कंप्लीट कर लेंगे तो आपको ही मालूम पड़ेगा कि आपको कितना बहुत बढ़िया से अभी समझ में आ गया है कॉन्सेप्ट। ये देखिए, शैंडलियर, शैंड, ये श पढ़ते हैं हम यहाँ पर। टेक, क पढ़ते हैं, टेक्निकल। च च च पढ़ते हैं यहाँ पर, चिप्स। क्लियर हो गया बेटा ये कॉन्सेप्ट, च का कॉन्सेप्ट। हमारा च जो है 3 प्रकार का साउंड निकालता है, तो हमने तीनों को देख लिया है अभी। तो अभी आपको लिए एक छोटी सी एक्टिविटी वापस, वो क्विज जैसे मैंने रखा है, ये बहुत इजी वर्ड्स हैं, तो आप ही इसको बताइएगा। अभी ये देखिए, ये क्या है, इसमें कौन सा बोला च ने, आप बोलिए, मैं रुक रही हूँ आपके लिए, मैं वेट कर रही हूँ, आप लिखो इसको कैसे पढ़ते हैं हम। हो गया, मैं अगले पर जा रही हूँ, लास्ट में आंसर्स डिस्कस करेंगे। आपके लिए ये एक टेस्ट जैसा है, आप पढ़ के देखिए, आप तीनों का स्वर निकाल के पढ़ के देखिए, कौन सा सही आ रहा है आप उसको टिक कीजिए, मगर तीनों का पढ़ के प्रैक्टिस कीजिए। अगला जा रही हूँ बेटा, ये तो बोर्ड में मैंने बताया था आपको लिख के। तो यहाँ पर कौन सा आएगा बेटा, आप बताइए। हो गया आपका, जल्दी जल्दी आप तीनों का पढ़ के देखिए,
चेमिस्ट पढ़ के देखिए, शेमिस्ट पढ़ के देखिए, केमिस्ट पढ़ के देखिए, सब सब साउंड निकाल के पढ़ के देखिए कौन सा सही आ रहा है। अब उसको यहाँ पे मैंने जैसे आपको सिखाया था अंडरलाइन करके वो लिखिए कि यहाँ पे CH कौन सा साउंड बोल रहा है। अगला जा रही हूँ बेटा मैं। ये देखिए यहाँ पर क्या बोला CH ने। हो गया आपका लिखना? हो गया तो यस मैम करके बता दीजिए चैट बॉक्स में। हो गया होगा। अगला देखिए, इसमें देखिए क्या है। ये वर्ड आपको परिचित नहीं है तो भी आप पढ़ सकते हो बेटा। आप में भी गलत पढ़ सकते हो इसको। च बोल डाल सकते हो या श डाल सकते हो या क डाल सकते हो, कोई भी एक जो आपको समझ में आता है आप कर सकते हो। मगर आप बाद में आप सीख लोगे एवेंचुअली कि यहाँ पर क ची एच ने कौन सा साउंड निकाला। मैं आंसर्स डिस्कस जरूर करूंगी बेटा, मगर आप प्रयत्न कीजिए। ओके, हो गया। राइट, नेक्स्ट जा रही हूँ, देखिए। ये तो मैंने बोर्ड में लिख के बताया था आपको, तो आपको आना चाहिए। लिखिए लिखिए। ओके, हो गया। ऑल राइट, लास्ट वर्ड पे जा रहे हैं हम। ये भी नया वर्ड है आपके लिए, अगर आप ट्राई करो। मैं आंसर जरूर बताऊंगी आपको, सो डोंट वरी, बट आप जरूर ट्राई करो। इसमें CH कौन सा साउंड निकालता है बेटा, च या श या क? हो गया। आंसर्स डिस्कस करें अभी? ऑल राइट, चलिए अभी आंसर्स डिस्कस करते हैं हम। आपने सारे वर्ड्स लिख लिए? अभी जिस जिसने गलत लिखा है, मुझे उम्मीद है मेरे बच्चे सारे ने सही लिखा होगा। जिस जिसने गलत लिखा है कोई बात नहीं है, हम प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो प्रैक्टिस करने के टाइम में गलती होती है, मगर हमको गलतियों से सीखना चाहिए। यस, तो अभी यहाँ पर अब बताइए चैट बॉक्स में आंसर्स इसको क्या बोलते हैं? कौन सा वाला लेंगे? चैट बोलते हैं या शैट बोलते हैं या कैट बोलते हैं? ओके, तो हम इसको चैट चैट पढ़ते हैं, तो ये वाला ही सही है। मेरे बच्चों ने लिखा है सारों ने ये? वेरी गुड, सबने लिखा है। ओके, ये वाला अभी बताइए, ये क्या है? ये केमिस्ट है या शेमिस्ट है या केमिस्ट है? कौन सा है? हम केमिस्ट्री केमिस्ट्री पढ़ते हैं, केमिस्ट के पास जाते हैं, हम दवाई लेते हैं, तो केमिस्ट केमिस्ट क क क बोलता है यहाँ पर। दूसरा वाला देखिए, ये देखिए, आपको सारे वर्ड्स जो मैंने यहाँ पर लिखा है आपको पढ़ना आएगा। ओके, देखिए, च एस्ट चेस्ट, तो हमको च एस्ट चेस्ट बराबर ही सही लग रहा है, मगर हम ये वाला भी हम पढ़ के देखेंगे जो कि SH है। श एस्ट शेस्ट, ये भी पढ़ के देखेंगे। क एस्ट केस्ट, तो ये दोनों सही नहीं है क्योंकि चेस्ट हमको मालूम है जो कि छाती होता है। तो च ए चेस चेस्ट चेस्ट, तो हम च को ही टिक करें। ये भी वर्ड देखिए आप, ये सारा आपको पढ़ना आएगा। च एट चैट, च आ चैट चैट। ये भी देखिए, ख ए खे खेम एस केमिस्ट केमिस्ट। ओके, ये हमने पढ़ के दिखा दिया। अभी ये वाला देखिए, ये क्या है? ये वाला आंसर पढ़ के देखेंगे। आंसर क्या होता है बेटा? आंसर पढ़ के देखेंगे। आंसर भी कुछ नहीं होता है। अभी हम इसको पढ़ के देखेंगे, क वाला स्वर। एंकर, करेक्ट, एंकर होता है क, तो यहाँ पर CH ने क्या बोला बेटा? क क क स्वर निकाला, एंकर एंकर। दूसरा वाला देखिए देखिए, पैराशूट, श श श श शूट। यहाँ पर पैरा चूट नहीं बोलते हैं हम, च च च नहीं निकालते हैं, चूट नहीं है, शूट बोलते हैं हम। पैराकूट भी नहीं बोलते हैं, पैराशूट। समय हो गया है हमारा, 1 मिनट हम डिस्कस कर लेते हैं इसको भी। ये देखिए, ब्र ओ ब्र ओ ब्रो श श
ब्रोचर, चर नहीं है, च बोलेंगे तो ब्रोचर हो जाएगा। ब्रोशर, ब्रोकर, ये तो ब्रोकर नहीं है, हम क तो नहीं डालते हैं, हम श डालते हैं यहाँ पे। ब्रो, ओ ब्रो, ब्रोशर, ब्रोशर। ब्रोशर क्या होता है बेटा? जो अपने कोई भी बिजनेस बिजनेस स्टार्ट करता है तो अपने बारे में, आपने देखा होगा सिनेमा थिएटर या ऐसा कुछ जाते तो आपके हाथ में एक पेपर जैसे समा देते हैं, तो उसको पैम्पलेट बोलते हैं। वैसे बहुत बहुत बड़े कंपनी जो है अपना ब्रोशर बनाते हैं। तो ब्रोशर आंसर शेयर कर रही हूँ, देखिए जिसने नहीं लिखा लिख लीजिएगा। चैट, केमिस्ट, चेस्ट, एंकर, पैराशूट, ब्रोशर, ब्रोशर, श्योर। ओके, क्लियर है बेटा? तो हम स्क्रीन स्टॉप शेयर करेंगे और हम आएंगे हमारे स्क्रीन स्क्रीन पर। तो थैंक यू सो मच बच्चों, बहुत ध्यान से आपने सुना होगा आज का कॉन्सेप्ट। जो CH है हमारा 3 प्रकार का साउंड निकालता है। तो आप लोग जाके इतने सारे वर्ड्स मैंने दिए हैं, सबको जोड़ जोड़ के पढ़ के देखिएगा। और आप जब तक प्रैक्टिस नहीं करोगे बेटा तो आपको वापस वहीं पर रह जाओगे जहां पर शुरू किया था। ऑलराइट, तो आज के लिए इतना ही बेटा। जय विद्या शक्ति, जय भारत, जय हिंद, धन्यवाद।